Good morning students. In the previous video we have completed the chapter the representation of the earth, in which we have studied about the various tools by which we represent earth on flat surfaces and in the three dimensions also. So students, today we will start with chapter number 11, that is from your history portion. So after studying about the rise of civilization, we will take up the Iron Age civilization. So students, let's take up the Iron Age civilization. So firstly we will look at the picture. A person is making tools of iron, making of tools in Iron Age. You can see how they were making tools in Iron Age. So the Bronze Age civilization had flourished in the eastern part of the world, as the western world was far less advanced at that time. So you know, when we talk about history, when we talk about ancient times, western world was less advanced. So Bronze Age civilization was flourishing in eastern part of the world, but western world was not advanced. Around 1200 BC the Iron Age followed the Bronze Age. So in 1200 BC, around 1200 BC Iron Age, after Bronze Age we had Iron Age. The discovery of iron led to manufacturing of stronger tools like sickle, shovel, spade, axe, saw, nails, etc. So you know, when iron was discovered, so stronger tools, we all know that how strong iron is, most of the tools are made of iron. So new tools have been made at that time, they were stronger. They helped in a variety of occupations. So in various occupations, in various works, these tools helped. For example, the axe helped in clearing of jungles, which led to large scale cultivation. So axe, we all know axe, what is axe? Kulhadi jisko bolte hain. So it helped in clearing of jungles, and because of clearing of jungles we were able to do cultivation of land, we were able to start agriculture in that. There was an increase in the number of cities and towns, and with the agriculture people started living at one place, they started living settled life. So there was an increased number of cities and towns also. They became the centers of trade and craft. We all know that nowadays also aap cities mein dekhoge, cities mein zyada log hote hain trade karne ke liye, villages mein kam hote hain. But cities are, at that time also cities became centers of trade and craft. Many civilizations started developing around the Mediterranean Sea. So you know, various civilizations, they started developing nearby Mediterranean Sea. आप globe अपना, अगर आपके पास globe है घर पर, आप देखोगे कि Mediterranean Sea कहाँ है, globe पर ढूंढना, you will enjoy this. Trade between different parts of the world, migration of people, and changes in territories due to wars helped in the exchange of ideas. You know, trade भी होता रहा, लोग इधर से उधर भी जाते रहे, तो उससे क्या होता है, ideas भी इधर से उधर जाते हैं. अब ideas इधर से उधर कैसे जाते हैं, मैं आपको एक example देती हूँ. ठीक है, हमारी जो हमारा culture है, Indian culture, what we do जब हम किसी से मिलते हैं, what we do, we used to say namaste, we used to join our hands, or we used to touch the feet of a person, we do this. But jaise western culture ka hum pe asar pada, theek hai, hum tv mein dekhne lage hain, hum kya karte hain, movies dekhte hain, britishers yahan the, hum kaise bolte hain, kai bar apne friends ko kaise greet karte ho aap, hello kehte ho na, aur fir haath bhi milate ho, right? सो दैट मीन्स एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़. ये हमारा कल्चर तो नहीं है, हमने भी कहीं से सीखा है. लाइक वाइज एट दैट टाइम ऑल्सो कल्चर का क्या होता था, एक दूसरे के साथ एक्सचेंज हो जाता था. दस इन टर्न हेल्प इन द डेवलपमेंट ऑफ द नॉलेज ऑफ आर्ट एंड क्राफ्ट. सो इसके कारण क्या होता है, अलग अलग जगह की नॉलेज हमारे तक पहुँच जाती है. Barter system was replaced by the use of currency. So earlier barter system was there. If you remember barter system, that if you want something, you will give something to the person. If you want rice, you can give anything.
नो मनी एनी थिंग यू कैन गिव जो उनको चाहिए होगा. सपोज आपको कहीं से आइसक्रीम खरीदनी है, आइसक्रीम के बदले आपने क्या किया, एक मुट्ठी भर के गेहूँ दे दी. दैट इज़ बार्टर सिस्टम. बट आफ्टरवर्ड्स दैट बार्टर सिस्टम वॉज रिप्लेस्ड बाई द यूज़ ऑफ करेंसी. बार्टर सिस्टम ख़त्म हो गया, करेंसी क्या हो गई, बननी शुरू हो गई. देन डू यू नो आयरन एज इज़ यूजअली एसोसिएटेड विद द पेंटेड ग्रेवेयर. इट रेफर्स टू द सिरेमिक्स विच हैव बीन फायर्ड. ये तो आपके लिए बिल्कुल भी इम्पॉर्टेंट नहीं है, लीव इट. सो वी विल टेक अप द चैप्टर ओनली. द ग्रेटेस्ट अचीवमेंट ऑफ द आयरन एज वॉज इन द फील्ड ऑफ लिटरेचर. सो आयरन एज में जो सबसे बड़ी अचीवमेंट है दैट इज़ इन द फील्ड ऑफ लिटरेचर, राइटिंग के. उसमें ग्रेट पोम्स, ड्रामास, ग्रामर एंड हिस्ट्री वर रिटन. सो दीज थिंग्स वर रिटन एट दैट टाइम. राइटिंग वॉज नॉट ओनली यूज टू कीप द रिकॉर्ड्स बट इट बिकेम मीडियम फॉर सेल्फ एक्सप्रेशन एंड कम्युनिकेशन ऑफ आइडियाज. सो यू नो राइटिंग सिर्फ एक क्या था, रिकॉर्ड रखने का ही काम नहीं करती थी. वी यूज टू दे पीपल यूज टू एक्सप्रेस देम सेल्फ, राइट. हाउ वी एक्सप्रेस आवर सेल्फ इन राइटिंग. अगर आपको गुस्सा आ रहा है कभी, राइट, आप लिखना शुरू कर दो कुछ भी तो आपके एक्सप्रेशंस बाहर आएंगे, राइट. द और मैं वो चीज़ पढ़ूंगी तो क्या होगा, मुझे, मैं आपसे कम्युनिकेट कर सकूंगी, आपके आइडियाज़ को समझ सकूंगी. द ग्रेट थिंकर्स रोट अबाउट द इनजस्टिस दैट वॉज प्रिवेल्ड इन द सोसाइटी. दिस पीरियड ऑल्सो सॉ द डेवलपमेंट ऑफ मैनी रिलीजन्स. सो एट दैट टाइम मैनी रिलीजन्स वर ऑल्सो डेवलप्ड. रिमेन्स ऑफ सम ऑफ द एंशियंट सिविलाइजेशंस ड्यूरिंग आयरन एज हैव बीन फाउंड इन मैनी पार्ट्स इन द वर्ल्ड लाइक ग्रीस, रोम एंड ईरान. द डेवलपमेंट ऑफ आयरन हेल्प देम टू फ्लॉरिश. अब देखो ये क्या कह रहे हैं कि ग्रीक, ईरान ऐसी जगह पे भी हमें इस सिविलाइजेशन के ट्रेसेस मिले हैं. अब देखो वहाँ पे क्या क्या था, चलो हम टेबल पढ़ते हैं. अब सिविलाइजेशंस हैं ग्रीक, रोमन, ईरानियन, ओके. अब इन सब के रिलीजन पढ़ेंगे, इन सब का ऑक्यूपेशन, इन सब की इन्वेंशंस. अब देखते हैं भाई ग्रीक्स का रिलीजन क्या था. दे वर्शिप मैनी गॉड्स एंड गॉडेसेस, सुप्रीम गॉड ज्यूस, ठीक है. ज्यूस गॉड उनका सुप्रीम, सबसे ज़्यादा जिसको मानते थे. अब रोमन किसको मानते थे, रोमन वर्शिप्ड गॉडेस वेस्ता, वीनस एंड गॉड्स जुपिटर, मार्स, मरकरी, जूनो, ठीक है, अलग अलग हैं बिल्कुल. ईरानियन, ईरानीज किसको मानते थे, दे वर्शिप्ड गॉड्स इंद्र, वायु, मित्रु, फायर एंड ज़ोरास्ट्रियनिज्म, ठीक है. ये इनके रिलीजन्स पढ़ लिया हमने. नाउ वी विल स्टडी अबाउट देयर ऑक्यूपेशंस. तो ग्रीक्स का ऑक्यूपेशन क्या था भाई, क्या काम करते थे वो अपनी लाइवलीहुड के लिए, एग्रीकल्चर, कल्टीवेशन करते थे, शिप्स बनाते थे, दे यूज टू डू ट्रेड, स्कल्पटिंग, मूर्तियाँ बनानी, दे यूज टू डू पॉटरी, मिट्टी के बर्तन. देन रोमन्स क्या करते थे, एग्रीकल्चर, ट्रेडिंग और फाइटिंग, भाई वॉरियर्स भी थे रोमन्स तो. देन ईरानियंस क्या करते थे, वो तो ट्रेड करते थे, वो भी शिप बनाते थे, सिल्क भी वीव करते थे, पॉटरी, मेटल वर्क, जैम कटिंग, बहुत सारे काम करते थे ये भी. देन वट अबाउट ग्रीक्स इन्वेंशन, ग्रीक्स ने इन्वेंट क्या क्या किया था. कैलकुलेटेड द सर्कमफेरेंस ऑफ द अर्थ. लो देखो कितना बड़ा काम किया, अर्थ की सर्कमफेरेंस को कैलकुलेट कर लिया कि कितनी, कितना अर्थ का घेरा कितना बड़ा है. ड्रू मैप्स ऑफ द वर्ल्ड, ओलंपिक गेम्स भी शुरू की. यू नो आज भी ओलंपिक गेम्स देख लो खेलते हैं, सो इम्पॉर्टेंट. रोमन सिविलाइजेशन, कॉन्क्रीट, वाटर सिस्टम, रोड्स, लैटिन नेम्स ऑफ मंथ्स, रोमन लॉज, सो मैनी थिंग्स दे हैव ऑल्सो डन. नाउ वट अबाउट ईरानियंस, अरामेइक स्क्रिप्ट, डेकोरेशन ऑफ पैलेसेस विद गोल्ड, सिल्वर, प्रीशियस स्टोन्स, ebony and ivory, you know, so many things they were also invented. So students, up to here only we will study today and revise the chapter thoroughly, and in the next video we will take up the Vedic civilization. Thank you students, have a nice day.